बारह घंटे बारह बार आ जाए है न्यू वीडियो यार। तो आज हम खेलने वाले कैट पजल फुल गेम मस्त यार। एंग्री बर्थडे के ऐसे अभी तो मुझे नहीं पता भी ले सकते हैं। वीडियो की बात मुझे अच्छी लगी तो ये यहाँ है फिर ये तो आ जाए तो ये कितना गुस्से कहते भाई ये तो ये यहाँ आएगा नहीं यार ये यहाँ ऐसे कैसे कितना क्यूट से जा रही है। ओह ये देखो न्यू जगह मिल चुकी है तो इसमें देखो अच्छे कॉस्ट्यूम्स कराए बहुत फनी है गाइस। ये आएगा इधर आएगा इधर और ये शंकर हमें स्टार्ट कर दिया। If you've ever thought about learning a language, it's time to Duolingo. इधर कौन अच्छा ये है नमो और ऊपर इधर ये आएगा इजी पीजी गो वो जरा इजी लगता है। अरे और ये इधर क्या पैटर्न बनाने ये नीले का तो ये इधर आएगा 100% एक बिल्ली बिल्ली है कुत्ते के साथ लो बिल्ली तो इधर एक है या फिर ऐसे है तो गाइस तो कुछ खास नहीं है हमको स्किन अनलॉक करने देते हैं अलग अलग कैच से तो फालतू गेम्स में हम खेलेंगे बाद में लेकिन फिलहाल तो हम लोग कैसे अच्छे गेम्स खेलें ये बात चाहे इजी पीजी ये इधर आएगा सिंपल ये कहेगा वाओ देख एक भी नहीं छूटा ये इधर इसका कुछ काम नहीं लगता है तो ऊपर जा इसका काम नहीं तो ये टाइटल अनलॉक की 1 मिनट ठीक है बच्चों ज़्यादा देर क्या नहीं आएगी और बहुत ज़्यादा आते हैं यार सच बोरिंग चीज़ है साउंड इफेक्ट हो जाएगा डाल सकते हैं साउंड इफेक्ट मुझे ठीक है इसका कुछ काम नहीं है बहुत ज़्यादा ही बड़ी कहते हैं मोटी भी और ये एक बार इधर जैसे बिल्ली इधर तो ये इधर है ये तो इधर ही आएगी ना तो ये है ये इधर level 40 ठीक है कुछ 5 मिनट
और फिर से आ गए हैं। क्रॉस बटन कहाँ है? इधर है। अच्छा इधर इधर थोड़े और मैच खेल लेते। वीडियो आज छोटी होने वाली लगता है, इसलिए मैं थोड़ा ज्यादा मैच खेलूंगा। वीडियो बड़ी बनाऊंगा मैं। इसको हम लोग ब्लॉक के साथ भी खेल सकते हैं। क्या बोल रही है, लेकिन ये थोड़ा बड़ा नहीं है। इधर आएगा तू इधर तुझे नहीं आ रहा, तो आ जाएगा। रोता था ना, इसका क्या है? जाके नीला वाला बड़ा दिख रहा है। ये कैसे करूँ? हो जाएगा ना? ये हो गया हवा। एक बार में आड़ा देते हैं। हरी वाली बिल्ली तो वाली बिल्ली सब बिल्ली, लेकिन वो कौन से साइड से थोड़ी बहुत रहेंगे। बीच में इधर भी आ सकता है। अनलॉक हो चुकी है हमारी। ये हमारे सेकंड किस में था? इसका क्या क्या करके ये मेकअप सेकअप इसका तो गाइस बहुत सारे पार्ट आने लिए लास्ट टाइम खेल रहा हूँ 16 मिनट के बजे। अब कितने हो गए? 9 हो गए, तो 16 मिनट में होगा। आज की
उसका महिला 25 ठीक है बस कुछ नहीं हमको सब्सक्राइब चाहिए no yes तो ये कैट इधर ये बड़ी वाली कैट आनी चाहिए यार अच्छा सॉरी ऐसा क्या कुछ भी नहीं है यार गंदी गेम है ठीक है ये कुछ तो ग्लिच है क्या ये कुछ तो ग्लिच है इसे मैंने गैलरी के पत्ते नहीं लगाया ना अच्छा या फिर था सॉरी करो क्या तू जा लेकिन तू भी है तो सच्ची ये ये होगा क्योंकि ये जगह ये इधर भी जा सकता है तो है इधर नहीं तू है नो है तेरे क्या नहीं समझ में नहीं आया अच्छा कुछ काम नहीं था मैं इस पर तो ये ताश पत्ते फिर से नहीं ताश के पत्ते नहीं
भाई मदद भी आया कुछ नहीं ये नहीं है क्या हो गया आपकी वीडियो के लिए इतना ही और लाइक का टारगेट भी कंप्लीट कर दे अरे यार तो तब तक के लिए बाय बाय टाटा सी यू नेक्स्ट वीडियो ये नेक्स्ट वीडियो शुरू हो गई है शुरू हो गई चलो एक और खेलने के लिए इसके बाद सच्ची एंड हो गई तो थोड़ा सा हार्ड है लेकिन इजी भी नहीं इजी भी नहीं जो हाँ बहुत ज़्यादा इजी था